हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे HP का एक कंप्यूटर कीबोर्ड जिसका मॉडल है HP 100। ये मैंने फ़्लिपकार्ट से ख़रीदा था और ये मुझे 592 का पड़ा और इसका मैक्सिमम रिटेल प्राइस है 799। और ये इसमें रुपी सिंबल भी आता है जो कि 4 नंबर पे है। यहाँ पे LED इंडिकेटर्स, USB पोर्ट है, फंक्शन कीज 12 है, 3 हॉट कीज है और इसका हाइट एडजस्टेबल है। और बैक साइड में देखेंगे तो यहाँ पे हमें लिखा होगा, इसमें 107 कीज है, 12 फंक्शन कीज है, 3 हॉट कीज है। इसका नेचुरल कंट्रोल है जिसमें टाइप करने में इजी होगा। इसका कनेक्शन अच्छा रहेगा और फास्ट रनिंग फास्ट है। इसका डिज़ाइन ड्यूरेबल है, ऐसे कुछ लिखा है। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड। चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। इसका जो मैं कवर था बॉक्स पहले से खोल दिया हूँ, इसीलिए ये खुला हुआ है। पहले से मैं इसे एक बार खोला था। और ये देखिए हमारा कीबोर्ड। कीबोर्ड देखने में बहुत प्रीमियम लग रहा है, इतना भी भारी नहीं है लेकिन ठीक ठाक है। ये HP का वारंटी कार्ड और प्रोडक्ट नोटिसेस। वारंटी इसमें 1 ईयर लिमिटेड वारंटी है जो कि ओनली फॉर मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, नो वारंटी ऑन फिजिकल डैमेज। चलिए इसे निकालते हैं। ये देखिए कीबोर्ड देखने में बहुत प्रीमियम लग रहा है। इनके कीज भी बहुत बढ़िया है और जो प्रिंटेड है नंबर्स और डिजिट्स जो प्रिंट है वो भी बहुत अच्छा है। ये इसका एडजस्टेबल हाइट और ये है प्रोडक्ट कोड। देखने में इतना भी छोटा नहीं लगता। सारी कीज यूनिवर्सली लोकेटेड, जो जगह जहाँ रहते हैं वही हैं। और की प्रेस करने में कोई दिक्कत नहीं होती। नॉट टू हार्ड नॉट टू सॉफ्ट फॉर प्रेसिंग द कीज। सारी कीज लगभग ठीक ही हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसमें इजीली स्पीड टाइप कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। लेकिन गेमिंग के लिए में भी इतना कारगर सिद्ध ना हो। मैं चेक कर लेता हूँ एक बार सारी कीज। आप इजीली इसमें टाइप कर सकते हैं। बिल्कुल हार्ड नहीं है, हार्ड प्रेसिंग नहीं है कीज, सॉफ्ट प्रेसिंग है। देखते हैं इसका USB वायर। इसमें 1.5 मीटर स्पेसिफिकेशन में लिखा गया है और ये देखने से 1.5 मीटर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं।
ये देखिए लगभग 492 ग्राम इसका वेट है और ये पूरा रफ एंड टफ है। आपको छूने से पता चल जाएगा कीबोर्ड की क्वालिटी। HP का वैसे भी बहुत अच्छा क्वालिटी रहता है कीबोर्ड और जो भी पेरिफेरल्स रहते हैं। इस कीबोर्ड को मेरे तरफ से थम्स अप। और वीडियो के एंड में ठीक है, चलिए इसका टाइपिंग नॉइज देखते हैं, चेक कर सकते हैं।